बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत के साथ होंगे। इसके साथ ही मैं आप सब लोगों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, जो भी मेरे चैनल पे हैं, न्यू हैं या पहले से जो फ्रेंड्स हैं, तो का बहुत बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने के लिए और मेरी वीडियोस को देखने के लिए और लाइक करने के लिए। जब आप लोग कमेंट्स करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। प्लीज़ इसी तरह सपोर्ट करते रहें और देखते रहें मेरी वीडियोस को। जैसा कि यूट्यूब का रूल तो सबको पता ही है कि जब तक हम 2-3 मिनट के लिए एटलीस्ट वीडियो ना देखें, तब हम सब्सक्राइब किसी को करेंगे भी तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसलिए प्लीज़ वीडियो को जो न्यू आ रहे हैं चैनल पे या जैसे किसी के भी साथ भी जो है किसी दूसरे के चैनल पे भी जा रहे हैं, उनकी वीडियो प्लीज़ आप ज़रूर 2 से 3 मिनट तक ज़रूर देखा करें, देन सब्सक्राइब करें। तो मैं तो जब जब भी किसी के भी न्यू चैनल पे जाती हूँ या मैं ज़रूर वीडियो देखती हूँ और लाइक भी ज़रूर करती हूँ, क्योंकि ऐसे हम एक दूसरे को सपोर्ट कर सकते हैं। तो थैंक यू सो मच टू ऑल माय फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइबर वंस अगेन। तो चलें, इसके साथ ही अब चलते हैं आज की वीडियो पे। ये भी क्लिप्स जैसे बताया था, काफ़ी सारे मोबाइल में पड़े हुए हैं। तो ये वाला क्लिप जो है ये रमज़ान में ही था, मैंने बनाया था और हम गए थे बाहर। बस बच्चों को छुट्टियां हो गई थी ना, तो हम वॉक के लिए गए थे। तो साइकिलिंग बच्चे कर रहे थे, थोड़ा काफ़ी देर हम रहे थे उधर बाहर। तो लेकिन उन्हें रोज़ा था, फिर प्यास लगी, हम वापस आ गए थे। तो उसके बाद ये कुछ प्लांट्स लेके आए थे, वो लगाए थे, ये भी रमज़ान में ही था। और उसके बाद ये स्ट्रॉबेरी स्मूदी जो मैं बना रही हूँ, ये अभी ईद के बाद ही था। तो ये फिर मैंने कहा बच्चों को देती हूँ। शाम में इनको खाना खाने को इतना दिल नहीं कर रहा था, तो मैंने कहा चलें अभी आपको ना स्मूदी बना देती हूँ। तो स्ट्रॉबेरीज पड़े हुए थे और जो स्ट्रॉबेरी योगर्ट भी था, प्लेन योगर्ट भी था, तो मैंने कहा चलें बना लेते हैं। तो स्ट्रॉबेरीज डाले थे मैंने इसमें, और ये स्ट्रॉबेरी वाला योगर्ट था। और क्योंकि बच्चों के लिए बना रही थी तो मैंने होल मिल्क ही डाला था, क्योंकि अपने लिए तो हम जो है ना वो स्किम मिल्क ही यूज़ करते हैं। बस कितनी अजीब बात है कि चाय के लिए मैं स्किम मिल्क यूज़ करती हूँ, लेकिन साथ में बहुत सारी कुकीज़। लेकिन चाय अगर के साथ अगर कुकीज़ या कोई केक स्लाइस ना हो तो फिर चाय का क्या फ़ायदा। खैर चलें, अभी तो मैं बना रही थी स्मूदी बच्चों के लिए, तो काफ़ी टेस्टी बनी थी। इसमें स्ट्रॉबेरी योगर्ट भी डाल दिया था। ये भी वैसे योगर्ट जो है वो लो फैट ही थे, तो उसमें मैंने ये थोड़ा प्लेन योगर्ट भी थोड़ा सा ऐड कर दिया था। मैंने कहा चले और थोड़ा फ्लेवर आ जाएगा। तो बस फिर बच्चों ने एंजॉय किया इसको, काफ़ी पसंद आई थी उनको। हेल्दी भी है, बड़े भी पी सकते हैं और बच्चे भी। तो क्योंकि वैसे स्ट्रॉबेरीज तो वैसे भी खा ही लेते हैं, लेकिन ये कि अगर जो बच्चे नहीं खाते तो उनको वैसे स्मूदी या मिल्क शेक जैसे बना के दे दें तो वो भी गुड है। जैसे कुछ बच्चे सेब और नाशपाती हो गए तो वो नहीं खाते, तो वो भी उसका भी मिल्क शेक बनाए तो काफ़ी टेस्टी बनता है। उसमें साथ में थोड़ा सी वनीला जो आइसक्रीम है वो ऐड कर दे तो उससे फ्लेवर जो है वो काफ़ी चेंज हो जाता है। तो उसके बाद ये संडे की थी, ये लास्ट संडे की थोड़ा सा क्लिप है। ये मैकडोनल्ड्स पे गए थे बच्चे, आइसक्रीम ये न्यू फ्लेवर आया था तो कहते कि ये ट्राई करना है। तो उसके बाद उन्होंने आइसक्रीम ली। तो ये संडे नाइट का क्लिप है। मैं वैसे बच्चे सो गए थे तो मैं बाहर देख रही थी, तो 11 हो गए थे रात को, लेकिन अभी भी इस आसमान पे थोड़ी सी लाइट नज़र आ रही थी। तो मैंने कहा पाकिस्तान में तो कितनी जल्दी अंधेरा रात को भी हो जाता, चाहे समर ही हो तो। लेकिन ये देखिए अभी कितनी लाइट से नज़र आ रही थी, बादल भी नज़र आ रहे थे। हालांकि ईशा का टाइम होने वाला था, जस्ट 20 मिनट्स ही लेफ्ट थे। लेकिन खैर फिर क्योंकि यूके में तो ऐसे ही है, अंधेरा काफ़ी लेट होता है शाम को, इसलिए जो अफ्तारी का टाइम भी होता था वो 9:40 तक गया था लास्ट जो हमारा रोज़ा था, या आई थिंक नहीं 9:45 तक। तो उसके बाद ये जो है ये भी पहले के क्लिप से, जब वो मैंने प्लांट्स लगाए थे ना बाहर, तो ये उस टाइम मैं लेके आई थी। तो बस ये और कुछ चीज़ें थी साथ में, तो ये डिज़र्ट के लिए चीज़ें लेके आए थे। रमज़ान में जैसे हम बनाते रहे थे। और एक मैंने की चेंज होता है ना बैग के साथ हैंग करने के लिए, स्पार्कली वाला, वो मैंने अपनी बेटी के लिए लिया था। उसको इस तरह के काफ़ी ज़्यादा पसंद है, जो कि ऐसे चेंज भी हो जाता है ना उसका। तो उसके अलावा मैंने अमेज़ॉन से एक ऑर्डर किया हुआ था, वो कॉफ़ी ग्राइंडर जो था
वो चाहिए था। तो काफ़ी दिनों से सोच रही थी लेकिन बस नहीं ऑर्डर कर सकी थी। तो साथ में मैंने एक ये भी किए थे जो डिज़र्ट्स के लिए कप होते हैं ना स्मॉल वाले, वो भी ऑर्डर कर दिए थे मैंने। तो ये काफ़ी सही रहते हैं। वो जो पहले मैं लाई थी वो थोड़े चीप भी मिल जाते हैं और उनकी क्वांटिटी भी ज़्यादा होती है। लेकिन ये है कि वो गेस्ट के लिए अच्छे नहीं लगते। घर में तो ठीक है, बच्चे खाते हैं उसी में और फिर वो बस डिस्पोजेबल होते हैं, फेंक दिए उसकी उसी टाइम। तो ये रीयूजेबल है, तो ये अच्छे हैं। तो बना के रखते हैं ईद पे, जैसे सम टाइम कोई डालना नहीं चाहता इतना, तो वो बस स्मॉल में अमाउंट में खुद से ठा के खा सकता है। तो उसके बाद ये जो कॉफ़ी ग्राइंडर था बेसिकली, तो वो मैंने लिया था। तो अभी इसको मैं चेक करूँगी कैसा है। मैं वो देख रही थी कि जिसमें ना वो डिटैचेबल हो कप जो उसका होता है, सो उसको वॉश करना आसान हो, क्योंकि कुछ देख रही थी जो कि साथ में उनके एक छोटा सा ब्रश आ रहा था कि आप क्लीन ऐसे कर लो, जस्ट वॉश नहीं कर सकते थे। लेकिन ये क्लीन करने से इतना नहीं फ़र्क पड़ता ना जब तक वॉश प्रॉपरली ना हो, क्योंकि जैसे मसाला कर रहे हैं उसके अंदर हमने कॉफ़ी तो करनी नहीं थी, मैंने तो जस्ट वो बाकी थिंग्स के लिए लिया था। तो मैंने कहा चले इसी तरह करते हैं। सम टाइम काफ़ी भी बंदा कर सकता है, जैसे डिज़र्ट्स के लिए वो टिरामिसू बनाने के लिए, लेकिन ये कि डिफरेंट थिंग्स ही करनी होती है ना, एक चीज़ के लिए तो नहीं स्पेसिफिक होता। तो इसीलिए फिर वही देखा था कि वो डिटैचेबल हो, और इसके साथ कप्स भी दो थे और दोनों के ब्लेड जो है ना वो डिफरेंट थे। एक एक में 4 वाला था और एक में 2 वाला। तो मैंने कहा चलें अभी इसको ट्राई करके देखती हूँ कि कैसा है। ये भी डिलीवरी ईद के बाद ही आई थी, तो फिर मैंने इसको ट्राई भी किया था। तो सबसे पहले तो मैंने कहा चले क्या करूँ इसमें, फिर मैंने जो नॉर्मल हम शुगर लेके आते हैं ना ग्रैनुलेटेड जो होती है, तो उसको मैंने डाल के मैंने कहा चले अब इसको ट्राई करते हैं। तो जब फिर मैंने चेक किया शुगर डाली तो फिर या परफेक्ट था। पाउडर एकदम से बनाना वो उसने बना दिया था। तो अच्छी है ये, लेकिन इसमें थोड़ा सा ये मसला था कि वो जब थोड़ी देर बाद ना 5 to 7 मिनट तक मैं शुगर को ऐसे ग्राइंड करती रही, फिर पाउडर तो सही नाइस बन गया था, फ़ाइन वाला। लेकिन ये कि वो उसकी शायद मे बी मोटर जो होती है वो ज़्यादा देर चलने से ऐसे वार्म हो गई थी, तो वो इसलिए बंद हो गई मशीन। मुझे लगा चलें फर्स्ट स्टेप में ही मैंने कहा चल तो ख़राबी हो गई है। खैर काफ़ी अपसेट हो गई थी, लेकिन जब उसको फिर मैंने 1-2 घंटे के बाद दोबारा ट्राई किया ना, तो फिर सही चल गई थी। तो बस यही तक थी आज की मेरी वीडियो। प्लीज़ लाइक करें और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कैसी लगी। अपना ख्याल रखिएगा बहुत सारा। अल्लाह हाफ़िज़।